संतो सागर पार उतरिए, संतो सागर पार उतरिए, जेको बचन कमावे संतन का, संतो सागर पार उतरिए। संतो सागर पार उतरिए, जेको बचन कमावे संतन का, सो गुर प्रसादी तरिए। कोट तीर चुमचन इस कल में मैल भरी, साध संग जो हर गुण गावे, सो निर्मल कर लीजे। वेद कदेव सिमरत सब सास, इन पढ़िया मुक्त न होई, एक अखर जो गुरु जापे, इसकी निर्मल सोई। खत्री ब्राह्मण सूद वैश, हाजी खत्री ब्राह्मण सूद वैश, उपदेश क्यों वरना को संजा, खत्री ब्राह्मण सूद वैश, खत्री ब्राह्मण सूद वैश, चार वर्ण चार आश्रम है, कोई मिले गुरु गुरु नानक, खत्री ब्राह्मण सूद वैश, चार वर्ण चार आश्रम है, कोई मिले गुरु गुरु नानक, सो आप तरे कुल सगल तरा धो। बाबा जी आखदे सन निरा त्याग करना काफी नहीं, त्याग दा त्याग होवे। एक तो त्याग कीता है, पर त्याग करके हौमें आ गई है, मैं त्यागी हूं नहीं, इस हौमें दा भी त्याग होवे। इन्हां च त्याग दा त्याग ना होवे, निम्रता दी निम्रता ना होवे। निम्रता करके भी अंदर हौमें आ जांदी है, मैं केड़ी निम्रता कीती हुई है, क्योंकि निम्रता नूं लोकां ने सलाउणा है, वड्याई करनी है लोकां ने, ते लोकां ने जिस वेले वड्याई कीती तां इह मन विच जरूर आएगी। पता नहीं ओह केड़ा रस्ता है जिस रस्ते लोकां दी कीती वड्याई साडे अंदर आ जांदी है। इस वास्ते वो निम्रता कीती भी निष्फल हो जाती है, वो त्याग कीता भी व्यर्थ हो जाता है। बाबा जी आखते सन त्याग दा त्याग करना, एक तो त्याग करना है, एक त्याग दा जेड़ा अंदर फुरना होना है ना, भी मैं त्यागी है, मैं बड़ा त्यागी हाँ, ये मानवी त्यागना, क्योंकि पंच दोख और अहंगरो, एक तो पंच दोख त्यागे, काम त्यागिया, क्रोध त्यागिया, लोभ मोह त्यागिया, ते नाल आ गई हौमै, मैं किड्डा त्यागी हाँ। नारद दे मन विच आ गई सी ना, नारद ने तपस्या कीती, इंद्र ने अपछरां भेजियां, जाओ इस तपस्वी का तप भंग कर दे। जिस वेले अपछरां आईया, उन्होंने नाच कीते, इसने अख खोल के न देखिया, देवते आए उन्होंने डराया, सप बन के शेर बन के
ਇਹ ਨਾ ਡਰਿਆ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਹਾਰ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਇਸਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਕੋਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਤਪਸਵੀ, ਐਡਾ ਤਪ ਕਿਸੇ ਕਰਨਾ ਕਿਸੇ ਕੀਤਾ। ਝਟ ਆਇਆ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸ, ਪਿਤਾ ਜੀ ਇਹ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੇ, ਇਸ ਲਾਇਕ ਪੁੱਤਰ ਨੇ, ਐਸਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਂ ਕਦੇ ਕਦੇ ਜੰਮਦੀ, ਐਸੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇੰਦਰ ਦਾ ਮੂੰਹ ਪਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਦੇਵਤੇ ਆਏ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਡਰਿਆ, ਬਛਰਾਂ ਆਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਲੁਭਾ ਨਹੀਂ ਸਕੀਆਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ, ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਹਾਂ ਔਰ ਬਾਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਭਲਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਇਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਖੀ ਹੋ ਇਹ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਆਖੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਪਰ ਦੇਖੀ ਕਿਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮਤ ਆਖਦਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ਿਵਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ, ਸੱਚ ਨੂੰ ਕੀ ਆਂਚ ਹੈ, ਜਦ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ਿਵਜੀ ਕੋਲ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਆਖਾਂਗੇ। ਗਿਆ ਸ਼ਿਵਜੀ ਦੇ ਪਾਸ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਕੋਈ ਐਸਾ ਤਪਸਵੀ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸਾਂ, ਬੜੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਤੁਸਾਂ ਦੇਖੀ ਹੋਏਗੀ ਪਰ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਈ ਆਖਣਾ ਇਹ ਕਿਤੇ ਭਗਵਾਨ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਆਖ ਦੇ। ਨਾਰਦ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਪਾਸ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਦੇਖਾਂਗਾ ਉਹ ਕੀ ਆਖਦਾ। ਆਇਆ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੇ ਪਾਸ, ਕਿਉਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਜੈਸਾ ਤਪਸਵੀ ਦੇਖਿਆ ਜੇ, ਐਸੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਐਸੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਅਪਸਰਾਂ ਨਾਚ ਕਰ ਗਈਆਂ, ਮੈਂ ਤੱਕਿਆ ਨਹੀਂ। ਦੇਵਤੇ ਬਹੁ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਡਰਿਆ ਨਹੀਂ, ਐਨ ਲੀਨ ਰਿਹਾ ਤਪੱਸਿਆ ਵਿੱਚ, ਜ਼ਰਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਡੁਲਾਇਆ। ਕਿਉਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੜੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵੇਖੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਤਪਸਵੀ ਦੇਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਕੋਈ ਦੇਖਿਆ ਜੇ ਮੇਰੇ ਜੈਸਾ? ਭਗਵਾਨ ਹੱਸੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾਰਦ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ ਬੜੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਸ ਅਖੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮਨਾਉਣਾ ਸੀ। ਪਿਤਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਸ਼ਿਵਜੀ ਨੂੰ ਨਾ ਆਖੀ, ਸ਼ਿਵਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਨੂੰ ਨਾ ਆਖੀ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੁੜਿਆ ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ, ਏਡੀ ਹਉਮ ਹੈ, ਏਡਾ ਗਰਵ, ਏਡਾ ਹੰਕਾਰ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਾਇਆ ਰਚੀ, ਨਾਰਦ ਜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ, ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਨਗਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਇਆ। ਉਸ ਨਗਰ ਦੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਨਾਰਦ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਅੱਗੇ ਰਾਜਾ ਬੈਠਾ। ਨਾਰਦ ਨੂੰ ਉਸਨੇ ਹੱਥੋਂ ਹੱਥੀ ਲਿਆ, ਆਓ ਜੀ ਆਓ ਮਹਾਰਾਜ, ਆਓ ਰਿਖੀ ਜੀ, ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਤਪੱਸਿਆ ਦੀ ਤਾਂ ਧੁੰਮ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀ, ਸੱਚਮੁੱਚ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਜੈਸਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤਾਂਹੀਂ ਜੇ ਰਾਜੇ ਦੀ ਡੜਕੀ ਖਿਲਦੀ ਖਿਲਦੀ ਆ ਗਈ ਸਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਰਾਜੇ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਭਗਵਾਨ ਆਪ ਹਸਤ ਰੇਖਾ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਜਰਾ ਕਿ ਲੜਕੀ ਦਾ ਹੱਥ ਵੇਖੋ, ਮੈਂ ਇਸਦਾ ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਵਿਆਹ ਲਾਇਕ ਹੈ, ਕੈਸਾ ਵਰ ਘਰ ਜੁੜੇਗਾ ਇਸ ਨੂੰ। ਨਾਰਦ ਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਲੜਕੀ ਦਾ ਹੱਥ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਰੇਖਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਤਾਂ ਰੇਖਾ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸਦੀ ਸੀ ਬਈ ਇਸਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇਗਾ ਭਗਵਾਨ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੇ ਨਾਲ। ਝੱਟ ਹੀ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਸਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਭਗਵਾਨ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ, ਇੱਥੇ ਰਚਿਆ ਜਾਣਾ ਸਵੰਬਰ, ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਇਸਨੇ ਮਾਲਾ ਪਾਉਣੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਭਗਵਾਨ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਕੋਲੋਂ ਜੱਟ ਗੜੀ ਵਾਸਤੇ ਰੂਪ ਲੈ ਆਵਾਂ ਮੰਗ ਕੇ। ਤੋ ਫਿਰ ਪਰਤ ਕੇ ਆਇਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੈ,
ये तो तुहानू पता ही है भाई मैं कैसा तपस्वी हाँ, और तुसी मेरी बेनती जरूर मनोगे। आखन लगे क्यों ना मनांगे, हुक्म कर। आखे जट गड़ी वास्ते अपना रूप दे दियो, मेरे रूप दी नारत तैनू की लोड़ पै गई। आखे लोड़ है, थोड़े चिर बाद वापस कर जावांगा। कहन लगे बहुत अच्छा, मुंह ते हाथ फेरिया तो नारद नूं भासिया जिवें मेरा चेहरा बदल गया। तो उधर जिस वेले स्वयंवर दी तैयारी सी, नारद भी कुर्सी ते आण बैठा, और सब तो पहली कुर्सी ते बैठा होया भी जयमाला ते आउंदियां ही मेरे गल पैणी है। जिस वेले ओह राजकन्या आई ते हस के अगां लंघ गई, नारद ने सोचिया भी खबरे ने मैनू वेख्या ने, खबरे ने ध्यान नहीं किया चंगी तरह, उठ के अगली कुर्सी ते जा बैठा। उथों भी अगां लंघ गई, उन्हें सोचिया भी इहदी नजर कमजोर है, गल की है, पहला भी नहीं वेखिया हुण मुड़ नहीं वेखिया, होर अगे जा बैठा। तो इसे तरह वह अगां तुरदी गई, ए मगर मगर अगली कुर्सी ते जा पवे, वह फिर अगां लंघ जाए, ये उस तो अगली कुर्सी ते जा पवे। आखिरली कुर्सी ते बैठे सन भगवान विष्णु, उसने जाके ओ जयमाला उन्हां दे गल पा दित्ती। जिस वेले जयमाला उन्हां दे गल पाई, उस राजकन्या ने तो जिते ही सुबह बैठी सी सारी हसी, और उन्होंने आखिया ओए बांदरा अपना मुंह तो वेख, मुंह मेरे मुंह नूं की है। आखिया वेखता सही, पानी दी छाती पा के जिस वेले मुंह वेखिया ते मुंह बांदर दा, भगवान ने मुंह बांदर दा ला दिता। ओ पिया समझे मैं भगवान विष्णु दा रूप लई फिरदा, ते सी असले मुंह उसका बांदर दा। बड़ा गुस्से विच आया, आखिया तू मेरी परी सभा विच बड़ी हासी कीती है, मैं तैनू शराप देंगा। भगवान ने आखिया शराप बेशक दे दे, पर ए ता मुड़के नहीं ना कदे आखेंगा मैं एडी तपस्या कीती सी, दिया पछरा नाच कर दिया रही ते मैं तकिया ही ना। वह पछरा नाच करन ते तू ना तकन वाला, किवें भटकदा फिरे मगर मगर उस कुर्सी ते उस कुर्सी ते। तो नारद ने श्राप दिता, अच्छा जिवें तू मेरी निरादरी कीती है, इसे तरह मैं तेनू श्राप दिंदा हां कि कोई समा आवेगा और तू अपनी स्त्री दे पिछे रोंदा फिरेगा। आखन लगे मंजूर है, मंजूर है। नारद ने आखिया जे बस नहीं, एक श्राप होर भी है, आ जिहड़ा मुंह तू मेरा बनाया ना बांदर दा, ए बांदर दे मुंह वाले तेरी सहायता करनगे तां तैनू जनानी मुड़ के मिलेगी। भगवान ने आखिया भी मंजूर है, पर तू ए दस वही मुड़ कदी आखेगा। तो पता नहीं बंदे दे अंदर ए हो मैं केड़े रस्तियों आन वड़दी है। इस मैं नू मार दे कई मर गए, पर मैं ना विच्चों मरदी, एक पास्यों इसनू बाहर कढ़िए ते मैं दूजे पास्यों वड़दी। ए ता गुरु दी कृपा होवे, शब्द कमावे, शब्द कीर्तन विच आवे, मन ला के कीर्तन करे, ते साध संगत फिर पंच दोख और अहंग रोग। पंजा दोखां दा त्याग सिर्फ त्याग नहीं, पंच दोख त्याग के जिस वेले हमें आंदी है ना अहंग रोग, कि मैं त्यागया है, जिहड़े नारद नूं आई सी, गुरु ने कृपा करके मेरा ओ अहंग रोग भी कटिया। ते जिसका अहंग रोग कटिया जाए, सहब आखदे न कटिए तेरा अहंग रोग, तू गुर प्रसाद कर राज जोग। तेरा अहंग रोग जिस वेले कटिया जाए, गुरु दी कृपा नाल तू राज जोग कर। राज जोग किवें कर? आखिया राज लीला तेरे नाम बनाई।
राजलीला तेरे नाम बनाए, राजलीला तेरे नाम बनाए, तेरे नाम बनाई, राजलीला तेरे नाम बनाई, योग बनिया तेरा कीर्तन लीला तेरे नाम बनाई, राजलीला तेरे नाम बनाई। जिस वेले कोई नाम जपदा है उसके पुन वजदे हैं, पुन जिस वेले वजदे हैं तो सारे सुख लियाउंदे, सुखां दा वादा हुंदा। जे घर गरीबी है तो पता नहीं गरीबी किधर गई। देखदे हैं कईयां दे केडे पुन वधे, अपने मुंह मनदे। एक बंदा कदी मनदा सी जी मैं तो सदके संगत और कीर्तन दे बड़ा सुख पाया, कोई ऐसा पाप अगे आया विछड़ के दूर जा पिया ते हालत मुड़ उगो हो गई। ये तो गुरु करे के लगा होया लगा रहे, टूटे ना। ये टूट जाएगा तो फिर पुन खाएगा बनाएगा नहीं। राजलीला तेरे नाम बनाई, ये राजलीला तेरे नाम ने बनाई है, पुन वधाए हन सुख लियांदे हन, पर जोग बनिया तेरा कीर्तन गाई। जोग आखिए जुड़न नू, तेरे चरणा नाल किसने जोड़े है, ओ तेरे कीर्तन दे। नाम जप के सुख वधे हन, कीर्तन नाल तेरे चरणा दा प्यार पाया है। ਇਹ ਹੈ ਰਾਜ ਤੇ ਯੋਗ। ਰਾਜ ਯੋਗ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਮਾਣੇ ਹੈ, ਹੋਰ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਮਾਣੇ। ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਿਰਾ ਰਾਜਾ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਿਰਫ ਯੋਗੀ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਰਾਜ ਯੋਗ ਤਖ਼ਤ ਦੀਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ, ਰਾਜ ਯੋਗ ਦਾ ਤਖ਼ਤ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਸ ਨੂੰ? ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੂੰ। ਇਹ ਰਾਜ ਯੋਗ ਦੀ ਨੀਂਹ ਕਿਸ ਰੱਖੀ? ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ। ਰਾਜ ਯੋਗ ਤੈ ਮਾਣਿਓ ਬਸਿਓ, ਨਿਰਵੈਰ ਰਿਦੰਤਰ। ਰਾਜ ਯੋਗ ਤੈ ਮਾਣਿਓ, ਇਹ ਤੂੰ ਹੀ ਮਾਣਿਆ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਮਾਣਿਆ, ਤੇ ਤੂੰ ਇਕੱਲੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਮਾਣਿਆ, ਤੂੰ ਆਪਣਿਆਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਤਾਈਏ ਵੱਟ ਪਿਆ ਕਿ ਦਿਨ ਕਬ ਕੱਲ ਸੋ ਜਸ ਗਾਵੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਸ ਵੱਟ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੱਲ, ਇਹ ਕਵੀ। ਕਬ ਕੱਲ ਸੋ ਜਸ ਗਾਵੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਕੱਲ ਕਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਜਸ ਗਾਓ, ਕੀ ਮਿਲੇਗਾ? ਖੇਰਾ ਯੋਗ ਮਿਲੇਗਾ। ਜੋ ਕੁਛ ਪਿਤਾ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਜੋ ਕੁਛ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣਾ, ਜੋ ਕੁਛ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਸੋ ਸੇਵਕ ਕਾ, ਸੇਵਕ ਠਾਕੁਰ ਹੀ ਸੰਗ ਜਾਹਰ ਜੀਓ। ਪਰ ਮਿਲੇਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਏ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਏਗਾ। ਤੂੰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ ਕਰੋ, ਗੁਣ ਗਾਵਣ ਦੇ ਵੇਲੇ ਨੂੰ ਨਾ ਖੁੰਝਾਇਆ ਕਰੋ, ਗੁਣ ਗਾਵਣ ਦੇ ਵੇਲੇ ਭੱਜ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰੋ। ਇੰਝ ਸਮਝਿਆ ਕਰੋ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਜੇ ਮੈਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਿਆ
गुण गाउण वेले न पहुंचया तो फिर मेरी अज दी गैर हाजरी पता नहीं मैनू कितने जन्म पिछा थक देवे, कितने जन्म बिछोड़ के मैनू पिछा सुट देवे, क्योंकि पता नहीं वो केड़ा दिन होने जिस दिन हाजरी लग जानी, शायद अज का ही दिन हो गए। इस वास्ते बाबा जी आखते सन अमृत वेले उठो, इशनान करो, नाम जपदे गुरु के हजूर आओ, तुहाडा लोक सुखी ते प्रलोक सुहेला होवेगा। कीर्तन समाप्ति, फुलां चुकां बख्शणियां, वाहिगुरु जी का खालसा।